नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर मनन गांधी और आज मैं आपको आयुर्वेदिक घरेलू उपचार खांसी के लिए बताने जा रहा हूं। खांसी सिर्फ एक लक्षण नहीं, परंतु आयुर्वेद में वह एक बीमारी भी है। इसका मूल है हमारा पेट। पेट में से खांसी शुरू होती है और वो फेफड़ों और गले को भी शामिल कर देती है। तो कैसे करती है ये? जब पेट में खाना न पचने या बराबर से पचन या आधा पचन होने के कारण हमारा जो पेट की गति होती है वो नीचे की तरफ जा नहीं पाती, तब वो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जिसको कहते हैं वो ऊपर की तरफ आने लगती है। फेफड़ों के अंदर जो कफ जमा होता है उसको वहां से निकाल कर खांसी पैदा करती है। अगर आपको, आपके परिवार वालों को या कोई भी शुभचिंतक को खांसी हो तो उसे ये 3 घरेलू उपचार जरूर बताएं। अगर बच्चों में खांसी हो तो यह इलाज एकदम जरूरी है देना। वो है कि 6 पत्ते तुलसी के लेने, उसकी चटनी बना देनी है। वो चटनी के अंदर 4 गोले काली मिर्च के डालने हैं, कूट देने हैं। कूटने के बाद ये कॉम्बिनेशन में मध डालना है या तो शहद डालना है। इसको 2 बार 1-1 चम्मच दीजिए। बच्चों में तुरंत असर दिखेगा और कुछ ही दिनों में खांसी कम हो जाती है। दूसरी इलाज, अगर आपको सूखी खांसी है तो हल्दी पाउडर लीजिए, शक्कर लीजिए और घी लीजिए। तीनों के प्रपोर्शंस या तीनों की क्वांटिटी समानता लीजिए। इसको आप तवे के ऊपर रोस्ट कर दीजिए। रोस्ट करने के बाद 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को खाना है। अगर आपको सूखी खांसी नहीं है और अगर आपको कफ निकलता है खांसी में, तो आप यष्टि मधु पाउडर, जिसको मुलेठी पाउडर कहते हैं या जेठीमध पाउडर कहते हैं, उसके साथ सीतोपलादी पाउडर को बराबर समानता मात्रा में मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद शहद के साथ इसको सुबह और शाम दोनों बार चाटिएगा। ये घरेलू उपचार करने से आपकी खांसी काफ़ी कम हो जाएगी। धन्यवाद। मैं हूं डॉक्टर मनन गांधी। कोई सवाल, प्रश्न या कोई डाउट अगर आपको पूछना हो या परामर्श करना हो तो इस नंबर पर मुझे कांटेक्ट कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं। धन्यवाद।